नमस्कार दर्शक बंधुओं, मैं दीपक खोलीवाल। आप देख रहे हैं लविंग बर्ड चैनल और केयर बर्ड्स। जी, आज मैं आपको अपने लव बर्ड को ORS का घोल कितनी मात्रा में देना चाहिए और किस लिए देना चाहिए ये सब बताऊंगा। और बर्ड्स डिहाइड्रेट हो जाते हैं गर्मी में, ये बचाने के लिए इन्हें दिया जाता है। और साथ में इनको सॉफ्ट फूड भी दिया जाता है, जिसमें पानी की कमी होने पर डिहाइड्रेट भी हो जाता है ये बर्ड्स। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या मैंने दिया है इन्हें। आज मैंने दिया है लौकी और मक्का के बीज और ये क्या कहते हैं, खीरे के बीज। और प्लस में मैंने दिए हैं खरबूजे के बीज मैं दे रहा हूँ। साथ में धनिया और पुदीना भी दे रहा हूँ, ताकि मेरे बर्ड्स डिहाइड्रेट होने से बच जाए, क्योंकि इनमें पानी की कमी दूर करता है ये सारे जितना भी सॉफ्ट फूड है ना, तो गर्मी में पानी की कमी दूर करता है। और साथ में मैंने मटर दे रहा हूँ। मटर को छील के डालना है इसी के अंदर। और जब भी आप ध्यान रखिए, जब भी आप ये चीज़ दे तो अपने केज में से ये सब इसके दाने होते हैं, जो कंगनी होती है, ये सब निकाल दें, ताकि ये इनको खा ले। वरना ये अगर आप निकालोगे नहीं तो ये कंगनी से पेट भर लेंगे और ये खाएंगे नहीं सॉफ्ट फूड जो आपने दिया, वेस्ट जाएगा आपका सारा सॉफ्ट फूड। ये मैंने 2 मटर डाले हैं। 2 मटर में साथ भी दाने भी हो तो बहुत है ये मेरे लव बर्ड के लिए। ये मैंने धनिया डाल रहा हूँ और पुदीना डाल रहा हूँ। आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना प्लीज़, ताकि मेरे आगे वीडियो और नोटिफिकेशन आपको पहुँच सके, तमाम वीडियो आपको मिल सके, नॉलेज हो सके कि बर्ड्स को कैसे रखा जाता है, ताकि आप भी रख सकें। क्योंकि आप नए होते हो, आप लेके तो आ जाते हो शौक में, उसे रख नहीं पाते ढंग से, और फिर आपके पैसे वेस्ट होते हैं और बर्ड्स भी ज़ाया हो जाते हैं। कई बार ये होता है कि कुछ भाई ले जाते हैं मार्केट से बर्ड्स और उन्हें पाल नहीं पाते, थोड़े दिन में वो थक जाते हैं और वापस दिए आते हैं सस्ते में, या उन्हें ज़ाया कर देते हैं, उनको संभाल नहीं पाते। जी, मैंने ये रख रहा हूँ अपने बर्ड्स के लिए। आपको मैं दिखाता हूँ, ये मैंने रख दिया है सॉफ्ट फूड। और धनिया पुदीना भी रख रहा हूँ मैं, ताकि खा ले। गर्मी काफ़ी हो रही है। और आप जब भी ORS पे हो तो ऐसे ठंडे पानी में दो, थोड़ा ठंडा पानी है। और कितना देना है ये भी मैं आपको दिखा दूँगा। ये आधा लीटर, कम से कम ये आधा लीटर का टोला है मेरे पास। और ये भी मेरे पास ये बोतल है 600 ml की, आपको दिख रहा होगा 600 ml की बोतल है ये। तो ये पूरा पानी आ जाएगा इसमें। और इस टाइम तो मेरे पास चम्मच नहीं है, तो मैं इस ढक्कन का यूज़ कर रहा हूँ। मैं ढक्कन का ये यूज़ कर रहा हूँ। आपको मैं इसमें बता दूँगा क्या क्या चीज़ होती है इस ORS में। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप इसकी डिटेल पढ़ भी सकते हो। मेरा कैंची नहीं थी तो मैंने ऐसे फाड़ लिया इसे पैकेट को।
देखो आप देख रहे होगे कि मैंने ये एक ढक्कन ले लिया है जो 1 टीस्पून के बराबर होता है, तो मैं डाल रहा हूँ इसे। और मैं इसमें ठंडा पानी मिला रहा हूँ ताकि मेरे बर्ड्स पी सके। आप जब ORS का ये घोल दोगे तो एक दिन पहले रात में ना केज में से वाटर फीडर ही निकाल लेना चाहिए आपको एक दिन रात में, ताकि सुबह आप ये दो तो ये पी सके। ये देखो काफ़ी जमा हुआ है, इसको पीस लो। उंगली से घुमा लो या चम्मच से, किसी भी चीज़ से घुमा सकते हैं। ये पानी एकदम ठंडा है, नॉर्मल है, जो कि बर्ड्स पी पाएंगे बढ़िया से। तो आपको मैं इसकी डिटेल दे दूँगा कि ORS की क्या क्या चीज़ है इसके अंदर। ये मैंने रख दिया है, थोड़े दिन के बाद मैं और बर्ड्स लेके आऊँगा। ये देखो मेरा ये पीच फेस लबर्ड और लोटिनो है, ये रोज़ी है और ये क्रीम है। ये दोनों मेल फीमेल है और ये मेल है। ये मैं बच्चा लाए थे, 6 बच्चे लाए थे, जिसमें से एक ही बच्चा है, 2 भाग गए, बाकी 3 भाग गए और 2 मर गए और एक ही बच्चा है। मैंने ये पंखा दोबारा ख़राब हो गया था, एक नया पंखा लेके आया हूँ। आप जब भी पंखा लगाए सियाराम कंपनी का लगाए, इंडियन कंपनी है ये। तो मैंने दोस्तों ये देखो सॉफ्ट फूड और वाटर रख दिया है, वे खा लेंगे और पी लेंगे। उम्मीद करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल क्लिक करना, ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मैं न्यू वीडियो आपको अपलोड करूँगा तो आपको पता लग जाएगा कि मेरी न्यू वीडियो अपलोड करनी है। और इस गर्मी में कम से कम नींबू का पानी पीजिए दिन में 1 बार। धन्यवाद।